سندك بهتينا مري ذاكي زينت فخر ذاكرين عند تذاكرين بعض المصائب ذاكر علي محمد سيد علي رضا شاه صاحب آف مونزن بس ٹھیک ہے پیچھا کر تھوڑا بس ٹھیک بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن عليه الصلاة والسلام صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعة الليل والنهار ولي وحافظ وقائد وناصر ودليل وعينا حتى تسكنه أرضك وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد رب اشفع لي على محمد وآل محمد واجل فرج آل محمد رحيم الله كريم الله واسطے محمد وآل محمد دا پاک مجلس اذان قبول تے منظور فرما میرے مالک جڑے گھراں دے آرام چھوڑ کے گرمی دی حالت وچ ادھی راتی فرش ادا تے تشریف فرمانے اگر کوئی مقروض ہے تو مالک قرض ادا فرما اگر کوئی تنگ دست ہے تو مالک تنگ دستی دور فرما اگر کوئی پریشان ہے تو مالک پریشانی دور فرما اگر کوئی بے اولاد ہے تو مالک اولاد نرینہ تھا فرما بانی مجلس جناب الطاف حسین کاظمی صاحب دی عزت رزق بختی چ اضافہ فرما انہاں دے مرحومین دے درجات بلند فرما بیٹھے ہو کھلوتے ہو مالک تواڈے مرحومین دے درجات بلند فرماوے جتنے بیمار ان مالک صحت کلی عطا فرما تمام دعاواں دی قبولیت دی خاطر اور باہر میں آقا دی آمد و سلامتی دی خاطر اور میری والدہ دی صحت و سلامتی دی خاطر مل کے صلوات سارے صاحبان پڑھ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت سب بولو نعرہ حیدری سو تو ودا کے حسینیت یزیدیت اے پکا میرا سو لگے آئی تو کوئی ستاں سالاں دا سارے بولو جی حسینیت یزیدیت قاتلان حسین تے لعنت پاک سیدہ دا دل دکھانا لیا تے لعنت مل کے بوازے بلند صلوات پڑھ ہے جی اجازت ذکر پاک شروع کری ماشاءاللہ جڑے آئے بیٹھے ہو دعا ہی مانگ سکنا امام حسین تو انہوں کسی دا محتاج نہ کرے امام حسین دی مجلس اس بیٹھ کے منگیا کرو امام حسین انتظار ہی چھوندے نے میرا عزادار منگے تے میں عطا کراں گرمی ہے بہ جی گئے ہو یقیناً ساری ذکر پسند ہو ہن اول تو لے کے آخر تک انج دی سلوات پڑھو نہ جو کبیرہ صغیرہ گناہ معاف ہو جان اللہ صلی اللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلوات ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله الذي نبرا قلوبنا بمصائب الحسين الصلوات اما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الحسين مني وانا من الحسين صلوات دعا ہے مالک کائنات تمام اخباب دا فرش ذات ٹرا یا قبول و منظور فرماوے جتنے جتنے قدم چل کے ذکر پاک تشریف لائے ہو دلی دعا ہے وارث زما امام قدم قدم تے میرے تواڈے کبیرہ و صغیرہ گناہ معاف فرما میرے تو بعد بھی بہت اس تھان لے ویر جناب کلیم عباس جولانا صاحب کوئی لمبا نہیں پڑھنا اچھا
तू 200 देना करना। अच्छा ठीक, मांगने से पहले देता है ज़हरा गलाल। तुसी इंज परेशान हो जिम्मे मनु तुहाडे कबूल को नहीं तुसी भी दियो। मनु पता है हुण तू 200 वापस करना। लो जी गल इंज है कि लंबा पढ़ना ही नहीं, गर्मी बड़ी है, थोड़ा बह जाना भी अजीम इबादत है। मेहमान जाकरन टाइम दईए, पहले फरमान तो चंगा बोलोगे तो मैं थोड़ा पढ़ांगा, जे तुसी लामा इकबाल बने तो मैं भी लंबा हो जाऊंगा। इंसाफ करिए ना बाबा जी, है इम्तिहाशा जी, इमाम हुसैन तुहानू वसद रखे। लो जी तैयारी है, शुरू करिए जिक्र। मसूम फरमा रहे ने जिस करबला हुसैन की जियारत की थी, इंजे समझे मैं अल्लाह की जियारत कर रहा हूं। अल्लाह जाने पिछले क्यों ना बोले तुसी, हैं क्या थोड़े वास्ते फरमान की अहमियत कोई ना आई? कितना कि जल्दी करा। अल्लाह अकबर, सारे अल्लाह यार। मैं सदकी हूं हुक्म दी तमील इच जी जवारी हुसैन ते दो जुमले, क्योंकि अरबाई ने हर कोई जा रहा है। जे जनाब की इजाजत होवे ते कोया जोशे खिताबत ना होवे, लेकिन हो सकता है किसी वास्ते मैसेज पैगाम जरूर होवे। चलो जेड़े रह गए वह फिर इमाम हुसैन दे फरमान, मैं वो पढ़िया बहार उल अनवार इच, मैं महफूज भी किया, अगर किसी बंदे नूं कोई शक हो मैं विखा भी सकना। नवाबे करबला खुद फरमा रहे ने जेड़ा मैं हुसैन की जियारत करेगा, मैं हुसैन उहदी तुर के आप जियारत करांगा। ओए ओए मैं सदके हो, बिस्मिल्लाह करां जी, मैं सदके हो। जेड़ा मैं हुसैन की जियारत करेगा, मैं हुसैन तुर के उहदी आप जियारत करा। बड़ा पता है कि खलोते हो या कि बैठे हो, हर फिका का बंदा है मेरा मुसलमान भाई। 7 to 9 crore बंदा इस टाइम करबला मौला पहुंच गया है। तुसी नहीं बोलते जी, 7 to 9 crore। 20 सफर मैं ऐ कलीम होर मंडी बहुद्दीन बुग्गे शाह मरकजी इमाम बारगाह महिला साहिब एक नाल इतने सफेद रीछ वाले बुजुर्ग बैठे हो, जिमें उन्हें कहा बेटा जो पाकिस्तान के मुताबिक 15 crore की अप्रूवल स्टैंप है, इंडिया के मुताबिक 13 crore, फिर जिदी जिदी मंजूरी होनी है जाना तो उसे, घबराए तो नहीं जनाब, जाना तो उसे, लेकिन 7 to 9 crore पहुँच गया। पता नहीं कितनी दा दे कितनी दुआ है, मैं नहीं पता, बह तो सारे गए हो, 7 crore या 9 crore है, किधरे तो 12 crore की आवाज़ सुन रहे हैं, तादाद तो मालक को ले, लेकिन 7 crore भी करो तो थोड़ी जी तो नहीं। जेड़ा ना बोलिया मैं समझांगा चेहरा पसंद है, सोचो तो सही कितने 7 crore कितने 9 mile का खिता है। पता नहीं बोले क्यों नहीं तुम, है इन्ह गल बोलिया करो ना, कि इंज दियां भी बंदा गल करे, है कितने 7 crore कितने 9 mile का खिता। वो जाना तो सारे यार अकबर की जागीर ही चीज है ना, राणा भी है, बहना भी है, खलोना भी है, सोना भी है, खाना भी है, पीना भी है, टुरना भी है। भाई कलीम तो लैके ओ आखिरी अदादार तक अगर जे समझ आवे तो बोली जरूर भाई। जिमें कुछ बंदे अजे परेशान हो, 7 crore 9 mile च किवें समाया, मासूम का फरमान मिलिया मेरी परेशानी दूर हो गई आई, तुसी हाथ चाहो जुबान नाल तईद करो ताकि मैनू पता लगे मैं जनाब तक जो पहुंचाया है जनाब वसूल भी फरमाया कबूल भी फरमाया। क्यों असी उन्ने डाकिए, असी इमाम हुसैन को तनखा लैंदे हां ते रोज इन्नी क लैंदे हां कि कोई बैंक मैनेजर भी नहीं लै सकदा। मैं डाक पहुंचा तुसी ना बोलो फिर अरमान लगेगा, कितने 9 crore 7 crore कितने 9 mile का खिता। मासूम आदे ने ज्यों ज्यों हुसैन का जवार अकबर की जागीर च वधदा है, अल्लाह करबला की धरती को खुला करता जाता है। सलाम है भाई, मैं सदके हो। सारे बोलो, मिल के बोलो, फेफड़े की ताकत लो भाई, यक जुबान हो के सारे बोलो हैदरी।
जी बिस्मिल्लाह। सारे भाई सारे या जिंदगी दराज हो गई, वहां पे उन्होंने नसीब हो कितने 7-9 करोड़ थोड़ दिला समझ दियो, गुजरातियां नहीं समझना, मंडी वाले का कोई नहीं समझ, थोड़ दिला अपने ते मिसाल देने जेडे न्यू बोले हूँ। मैं कोई पूछे हाँ भाई अलीजा है ही न्याज को, मैं कह कोई नहीं, तुम चवल पुणे की हद होंगी कितने 56 दिन हो गए ने यार, हूँ अपनी मिसाल देना फिर भी अस दे आना कितने 56 दिन हो गए ने, मौला दिन न्याजा ही नहीं पा लगा हूँ भी है ना, साड़ी तो गाहत ही कोई ना ही पकौड़े लाते शायद साढ़े कोई पकौड़े ना लेंदा, ये तो बतूल के पुत्रां दा तरस है ना, वो साढ़े तो कर्म कर देंगे हूँ न्याजा हेन ते मैं आखा कोई नहीं, तुस आखना है जे थोड़ दिला होंदिया सौंदिया दा कोई नहीं, दू मिसाल बाबा जी आसान तो कोई नहीं भाई, चीज होंदिया सौंदिया बंदा आखे कोई नहीं, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह अलीन वलीउल्लाह, चलो कलमे दी तां कसम पे जाना मते किसी ने यकीन ना आवे, गुजरात गिरदो नवाब मेरा वतन मेरा इलाका याद रखना, सोदी वाले थोड़ दिले जे, चलो ना बोलो मनु पता ना मैं किवें गल पिया करना है, थोड़ दिले ने मैं साबित करना जी, सुनी भाई ज्यादा कोशिश करेगा, उहदी जुत्ती साडे सर दा ताज है जिहड़ा साडे नाल साफ ते बह जे ना सानू उह जान तों प्यारा हुंदा है, थोड़ दिले ने हज ते किन्ने बंदे गए ने आए जिथे पूछे 22 लाख 24 लाख 25 नहीं 30 क्यों करा जद है ही नहीं, 25 लाख आखिरी बार्डर लाए ने 25 उंज 22 24 हद 25 बंदे आ गया वीजे दे उन्हें कहा जी बस जी बस एने जो गई, हालांकि अल्लाह का घर है उत्थे, बोलो जिन्होंने समझ आ रही है यार तईद फरमाना, ईमान तो इतने ही खराब हो गए तो फिर इन्हों बद्दू असी क्यों ना आखीए, उन्हें क्या पास भाई एदू अगे कोई नहीं जे, वो जेडे आमदे ने उन्हें कोलों पुछियो जेडे आमदे ने कभी हाजी नू मिले हो, बोलो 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 जुमला आ गया जनाब तक पहुंचा देवी है, हाजी नू मिले हो जाइए तो फिर वो सफरनामा दसद जम जम नहीं लगता का वेखो सारे सारा एने ना कर दियो, खून मेरा माफ है मेरा वतन है कि जो बंदा मेरी कोई गल गलत साबित करे कि कभी किसी स्टील या शीशे के गिलास भी दिता हो ला जे एडी गिलास वो 5 साल मुकदी नहीं, 5 लीटर की बाल्टी अद ने भरो जम जम है फिर एंज आखिर चढ़ मेरा एक क्लास वैलो आई नाल हमजाया का वो छंडे पिया किबले अल मूँह करके, मैं क्या बड़ी गल है पैरों जुत्ती लाई इतरामन और मैं क्या छड हूँ की कटना की है बिचों, उस आख्या अज हो मैं क्या नहीं हूँ पी ले बस कर, उस आख्या जेड़ा कतरा हालांकि चटुर जाए वो ही चंगा, क्यों ये मिनालियां का लंगर है नजरे अल्लाह न्याजे इस्माइल बारहवें के शिकायत करांगा मालक के बह भी गए आन तवज्जो च भी आन, मैं राम राम नाल जुमला आख्या यह समझ भी आई तो मुतकबर बन के बैठा रहा क्यों ना हुसैन की मजलिस बोलिया, उस आख्या जेड़ा कतरा हालांकि चटुर जाए वो ही चंगा है, क्यों ये शिफाए ये नजरे अल्लाह न्याजे इस्माइल है, मैं क्या फिर मुक ना जे मिनालियां दे जम जम शिफा है अल्लाह करबलालियां दे लंगरे हुसैन ही शिफा ना रखे अल्लाह दली रहे, बोलो जिन्होंने समझ आ रही है जिथे एक इस्माइल है, सारे बोलो मिल के बोलो अव्वल तो लेके आखिर तक हाथ चाहो भाई आलम दी शिविर मनाओ हैदरिया, मैं सदक्यों
مقالے یار میں صدقی ہوں ماجی میں صدقی ہوں ماجی ایک جملہ اور سن لو تاکہ میرا بیان مکمل ہوگی کسے دی امانت اس تک پہنچ جائے گھبرائے دے نہیں جناب امام حسین تو نوازدہ رکھے جملہ گے وے جوک جملہ بریک جملہ بریک شیعہ واسطہ جیڑا کدی کدی آمدہ انہوں چرکی سمجھ آوے معذرت نہ جیڑا روز آمدہ ہے مائی سانچ اس ہی سمجھنے اول تو لے کے آگر دائی ان گالے جو گال نکلی ہے زامزام ہی لبدہ ہے جتھے ایک اسماعیل ہے اتھے شفا مننے ہیں جتھے بہت طرف اکر اسماعیل ہے اچھا جیڑے اجے نہیں بولے جنہ دا بچ گئے ہیں انہ دی مننے ہیں جتھے بہت تان لگے انہ باری شفا کیوں نہیں مندہ یہ تے پھر زد ہوئی نا ہن جیڑا جملہ میں پہنچنا ہے زمزم بھی لبدا ہے کھجور بھی لبدی ہے پھر کھجور نو کی کر دینے پھر او دیاں کوئی 38 حدیثاں سنا دینے بالکل کھانیاں چاہیے دینے لیکن جیڑیاں تو چوم کے کھانے نا قتل کرے گا بھائی خطابت دا بندہ جیڑا ہن نہ بولیا میں نہ جیڑی تو چوم کے کھانے شالہ ملہ تینوں اے بھی پتہ لگ جائے اے کھجور آمدی کیڑے باغ وچ ہے سلام ہے بھائی سلام ہے میرا وطن میرا علاقہ میں صدقے ہوں سارے بولو مل کے بولو پھیپھڑے دی طاقت ہے دری مہربانی او کھجور بھی حسنین دی ماں دے باغ وچ آمدی ہے بہرحال گال جیڑی کرنی آئی اس وچ دو جملے آن تساں سونے وصول فرمائے کمال مجلس ہو گئے میرے سری حاجی پھر سفرنامہ وی دسدا ہے سارا کچھ وہ جڑے 22-24-25 لاکھ جاندے نے کوئی آدھا کھان نو نہیں لبا اضافی چارجز لیندے نے گھبرائے دے نہیں جناب آخری جملہ پھر آدھے نے جی اسی فٹ پاتھاں دے لیٹے ہاں چلو نہیں میں جناب نو دلیل ایسی دیا تسی نیٹ تے ریسرچ مار لینا تاکہ دوجی فقہ دے بھی میرے بھائی آئے نے کوئی بعد وچ اعتراض نہ کرے 3 سال پہلے جڑے گئے نے کرینا ڈگیاں کہ نہ ڈگیاں کسے نوں پتہ ہاتھ ہرچا کے دسو کسے نوں پتہ ہے اچھا جنہ چاہیا انہوں نہیں پتا باقیاں نہیں پتا میں دس دینا جی نہیں پتا تے میری گل تے یقین کر لینا نہیں تے جنہ دے سجے کھبے پتا انہوں کو پتا کر لینا کرینا ڈگیاں بندے بابا جی مرے بندے شہید ہوئے تھر تھلی مچ گئی وہ حاجی مار گئے انہوں نے کہا انبلیویبل بات ہے سال بعد جانے انہوں پتا نہیں جیو نیوز دے اینکر بہ گیا اے میں لائیو اپنی اکھاں نال ویکھیا تے کناں نال سنیا انہوں نے کہا یار یہ کی بنیا ہے انہوں نے کوئی پتہ نہیں تجزیہ نگار واہ واہ سارے بیٹھے ہوئے کتنی داد ہے کتنی دعا ہے اسی گل نہیں لینی ہوں دیئے ایک کینکر بولے اسا کیا میں حیران ہاں وی تو 25 لاکھ نے بندے پہ مردے نے کربلا اچ کروڑا نے مکھی تک نہیں پہ مردے سلام ہے بھائی میں بسم اللہ کرا اللہ اکبر صلی اللہ محمد و آل محمد اوتھے مکھی نہیں پی مردی آخری جملہ او گلنہ کافی کر دیا ہے جو نہ کل ہائی دلیل کسے کل جو تجزیہ نہ دہائی ایک اینکر گال کی تھی قسم خدا دیو دی جتی لبے چمانگے بھی شیا سرتے بھی رکھانگے کیوں جڑا گال حق دی کر دے اسیو دنال ساڑھے قریب آؤ او سا کیا جتنی دل جے زبان درازی کرو جتنا دل جے تجزیہ کرو جتنا دل جے سر کھپائی کرو او سا کیا فرق صرف اتنے سعودیہ لے بدو نے انہوں کوئی پتہ نہیں اللہ تے منالیاں دے مہمان نو سامنا کیجے کربلا لے غیرت مند نے انہوں پتہ ہے حسین دے زوار دی عزت کی میں کرنی ہے میں صدقی ہوں دعا مانگ رہے ہیں آج دی مجلس سے مکالیہ بیان میں جی کوئی اور ہوندہ میں اور پڑھ دا ورنہ آج دی میں بیان شروع کی تھا لیکن وقت دی نزاکت میرے سامنے محول بہتر بڑھانے محول نو خراب نہیں کرنا اللہ مولا بما میرے ایک واری اس چوکھڑ دا سلام ضرور کرا جا کے ویکھو پھر کیمے پیا حسین وزدہ کائنات دا بادشاہ جداسی میلی چھ دسترخان لگ رہے ہیں
जेडे नहीं जा सके वह बंदे परेशान ने उन्होंने वास्ते भी ऑप्शन इमाम हुसैन रखे है। वो मैं ऑप्शन दस देना, एक मिनट की गल सुनो। जिमें सजे हाथ आले नामा माल आले परेशान होने ना, तो फरिश्ते आखना तू क्यों परेशान है, तू तो जंती है। तो उन्हें आखना जन असी जंती हाँ, परेशान ही समझते हैं। सुबह दाई तो शाम का कोई ना ही, शाम का हाई तो सुबह का कोई ना ही। ईरान इराक शाम सऊदिया दूर की गल है। साढ़े को इतने पैसे ना कि असी पासपोर्ट बनवा लीए हूँ जागना, तो असी नामा माल खोलने इतने 70 जवारियां का सवाब है। हुण जल्दी कर रहे हैं तो पिछे तो ना रहो, इतने 80 हजां का सवाब है। उस वेले फरिश्ते आखन गए परेशान ना हो, भावें गरीब आए, हाँ तो हुसैन का सरदार ना। दुनियादारी च टाइम काढ़ के मजलूम की सफते जाता रही है। अद अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, मैं बिल्कुल हुसैन का सरदार हाँ, मैं मजलसा च जाता रहा। फरमाया जे वे महिले से शबीरी चाहता है, उठन लगता है, फरिश्तिया की आवाज आती, आवाज कुदरत आती है। फरिश्तो जिहड़ा हुसैन की सफ्त आ गया है, ये उठन तो पहले ये नामा माल च एक एक हज और एक एक दवारी का सवाब लिख जा। गरीबां दा करबला है मजलस हुसैन। खुदारा खुदारा ओ मेरे वतन आलिया, इस मजलस की कदरों कीमत नू जान। जाकर नाल मुहब्बत कर, जाकर पिछे अपना आप खराब ना कर। किसी का लगा कुछ नहीं, गरीब दा रहा कुछ नहीं। दिल तो नहीं करता इतने प्यारे माहौल नू छोड़ा, पर्देदार बिठा के। मुसलमान जल्ले पागल नहीं। आज भी एक जनाजा शहीदां दे घर चो निकल गई, वो आखिरी मद्दा पड़ेगा। अरबाई ने मेरा दिल है तो करीब दो एक वैन सुनो, तुहाडा मुकाम दसा जेडे गर्मी च आए बैठे हो, बिल्कुल करीब को आखिरी हिस्सा सुनो जी। जिंदान थक गए थे कैदी ना थके, अगे जेड़ा पढ़िया तेरे रूह की गजा पड़ी है, अगे कोई पैगाम मैसेज पढ़िया है, असल मकसद होने। बिस्मिल्लाह करा सही ज्यादा, मैं बिस्मिल्लाह करा। 1400 साल हो गए, वेखोगे यार मेरे आले पासे हुण सजे खब्बे नहीं वेखना। चेलम दी मजलिस से ज्यादा हाय कीता करो, क्यों? जाकरी वास्ते नहीं। जे तुसी हाय करदे हो ना तो सैन ज़ैनब बड़ा राजी होंदी है, आदि ये भला होवे टाइम नाल चेलम पे कर दियो। मैं की चेलम करना ही, मैं तो शाम दे बाजार च लड़ते रहे। इंशाल्लाह इन आवाजा ते रहम होवे। रस्सियां गस गई, नाजक ते नफीस हाथ ना घसे। और तेरी हाय तू सदके जावा, पेंडे थक गए राई ना थके। आदर सजाद जड़ी चीज है मैं देना, जड़ी नहीं कीमत पा। मेरे इमाम आदे ने कुत्या उस चादर की कीमत क्या दे सकता है, जिद तहीर दया कसम अल्लाह कुरान ही चाहना। आदर सजाद असल एक मुल्क के लुटन आले ना, 36 मुल्क के बदमाश बुला। अल्लाह जाने कितों कितों के लुटन वाले आन, लुट के लै गए दर्जात बुलंद हो। मलक साजद रुकन वाले आंदे जुमला उन्होंने को सुनिया बचपन च, अगर कलिया बह के रोना हो हाय वास्ते काफ़ी है। आदा कोई एक मुलक के लुटन वाले ना, हम पता नहीं कितों कितों के लुटन वाले आन। मलक अली पढ़ते होंगे इतने सईद साजदीन रोके आते हैं, वह बगैरता मेरी माँ दी है, मैं एक एक दे घर लै चलनी हाँ जिन्हें शबीर में लुटे है। थोड़े अमल आए की मेरी सहना दी है, मैनू पता है उंगल कि मैनू पता है मुंदरी कि मैनू पता है कमीज कि मैं सदके। 53 च उतरै शर्त मनवाइया, बाकी गल् छोड़ा थोड़ा मुकाम दसन लगा, वो ही मुसाहिब होगा। कितने 53 चू पढ़िया मैं, किसी हाय नहीं की। इतना कसीर तादाद मजमे 5 to 7 बंदिया आख्या त्रै महमल साढ़े ते इतराज है जी, रोंदे ने अद्धी राती मामा बहना रोड चौक च लिया के बिठाइया ने। आखिर कोई तो वजह है ना, कोई जल्ले पागल हाँ, साढ़िया इस्तां भी चौखिया नहीं, परदे भी चौखिया नहीं।
छा साढ़े रोन से फतवे लाण लिया हूने मामा भैन नाल लाना मैं अपने अजीजा नाल लाना मैं ना बंदियां दे तरले करो चलो जी मजलिस मुकाओ अल्ताफ काजमी साहब बंद करो लाइटा जाकरीन उजाम अगे भी माजरत करो असी रोना पिटना छड़ने हाँ जा तू पहले शहीदा दे पंजा मामल ते वापस करा भला भी हाय करन लिया पहले पंजा मामल करचा ते वापस करा ला जेड़ा अजे हाय नहीं कर सकिया नौ सफर मैं काजी चक पड़िया चाचा अफजाल नाल बैठी आई ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਆਦੇ ਨੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਆਣ ਆਦੇ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸਣਾ ਹੁਣ 50 ਗੇ ਕੇ ਨਾ ਮੈਂ ਫਿਰ ਬਾਬਾ ਜੀ ਕਲਮਾ ਪੜਿਆ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਲਾ ਇਲਾਹ ਇਲੱਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲੁੱਲਾਹ ਅਲੀਨ ਵਲੀਉੱਲਾਹ ਕਲਮੇ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ 50 ਮਹਮਲ ਮੁਸਲਮਾਨਾ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੀ ਸ਼ਾਮ ਖਾ ਗਈ ਆ ਖਰਚਾ ਤੇ ਵਾਪਸ ਕਰਾ ਹੋ ਇਸ ਦੀਨ ਨੂੰ ਬਚਾਉਂਦਿਆਂ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਆਲ ਦੇ 50 ਮਹਮਲ ਲੱਗੇ ਨੇ 120 ਮਸਤੂਰਾਂ ਚੋਂ 12 84 ਬੱਚਿਆਂ ਚੋਂ 9 ਅਮਾ ਕੈਦਾਂ ਛੁੱਟ ਗਈਆਂ ਘੰਟਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਮਸਮੂਨ ਪੜਦਿਆਂ ਲੇਕਿਨ ਘੜੀ ਦੇ 2 ਮਿੰਟ ਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਤੇ 3 ਮਿੰਟ ਦਾ ਇੱਕ ਬੈਣ ਸੁਣੋ ਅਮਾ ਕਿਹੜੇ ਪਾਸੇ ਵਤਨ ਚਲੀਏ ਅਮਾ ਇੱਕ ਸ਼ਾਮ ਤੋਂ ਸਿੱਧਾ ਮਦੀਨੇ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਗੋਤਾ ਜ਼ਨ ਹੋ ਵਿਆ ਕਰੋ ਹਾਏ ਤੁਹਾਡੀ ਆਪ ਨਿਕਲ ਜਾਏਗੀ ਇੱਕ ਸ਼ਾਮ ਤੋਂ ਸਿੱਧਾ ਮਦੀਨੇ ਇੱਕ ਸ਼ਾਮ ਤੋਂ ਵਾਇਆ ਕਰਬਲਾ ਕਰਬਲਾ ਤੋਂ ਮਦੀਨੇ चलो मेरिया मावं बहन दे हिस्से का जुमला या एक बार मजमे च हाथ चाहो हाँ जिन्हें दिया दियां ने एक बार तकलीफ लो जी अलहमदुलिल्लाह बमा मेरे सारे दियां दे प्यो जिस धी दे प्यो ने हाय नाना की बिलखसूस परदेदारां दे हिस्से का जुमला है मैं शिकायत बार में अगे करांगा मेरी जाकरी वास्ते नहीं जुमला इस काबले पुछया सजाद सहन ज़ैनब कोलू में बोली अली दी धी नहीं या असगर दी मां रुबाब आदी है पुत्र नु आखी राह ओ अख्तियार करे जिस राह ते सकीना दी कबर आ जाए अल्लाह जाने तमाचियां दे दाग लथे या कोई ना मैं वेखा ते सही मैं सदके होवां क्या बात है इंशाल्लाह मां हुसैन दी राजी होवे जे मैं सदके होवां बड़े हौसले नाल इत्थे इक वेण सुनो जी बस खत्म खत्म मेरा बयान गर्मी बड़ी है सजाद इंज कर पहले गरीबां ले कब्रस्तान फिर उत्थों करबला चल एक ते मैं हुसैन दा चेलम करा दूसरा मैं हुसैन दी जवार बढ़ा ताकि आवन वालियां नस्लां मैं ज़ैनब दी सुन्नत अदा करके मेरे भाई दी जवारी करन तुसा माहौल तो बेनियाज होना जी एक काफिला फिर करबला ले पास तुरिया 2 मील दूर आण कसम खुदा दी मैं सारा मजमून छोड़ दिता मेरे बाद भी मैं ही पढ़ना है चलो जड़ा मेरा हिस्सा मैं मिल जाएगा हर पढ़ने वाले का अपना अपना हिस्सा कितने मील दूर आन एक बार साई भी कड़ो तो बोलो कितने 2 पहले मामले च आवाज आई है सजाद करबला करीब आ गई है अम्मा तो आनू की में पता लग गया फरमाया मैनू अकबर की खुशबू हाँ करना लिया मां पुत्र गल्लां पे कर दिया पेशावर जमींदार है नाम है जाफर है आजादार बेलचे नाल जमीन हमवार पे कर दे चलो मैं गल खोला खेती बाड़ी बहाने जंगलों च हुसैन रोंद रो लिया कर तेरे ते पाबंदी नहीं तो शौकों च भी बह के हाय पे कर दें तकिए दा दौर है अगर पता लगता ना हुसैन दे मन वाले उसनों कतल कर देंगे इंज गौर नाल वेख्या सी लो जी नक्शा बनाओ 3 महमल 2 मुहारी गौर नाल वेख्या सो एक दी कमर झुकी हुई है दूजे दा सन छोटा है आसमान वाले पासे मुंह करके आदा वाह मेरा बेनियाज अल्लाह ऐ मुसाफर ते वतना ते पे वेंदे ने कदर मैं भी सुन सां जो अली दियां दियां शाम दियां कैदां ने बहा के भला वे जिस इस जुमले ते हाय कीती है मैं सदके आवां मैं दे करीब आ गया इस दी गल मुकनी महमल च आवाज आई है हुण महमल रोक अम्मा साड़ी मंजिल 2 मील दूर नहीं आदि नहीं आज दे बाद मां पुत्र दी ओही मंजिल है जिथे कोई तेरे पियो दा रोणा लै मर्दां च तुम बोवी मस्तूरां च मैं बोवा करांगी ते मेरा पुत्र आओ वेख अपना मुकाम आलिया दी नजर च मेरा पुत्र इहदे नाल सख्त ना बोली उच्चा ना बोली जितना जल्दी हो सकदे प्यार नाल तरले नाल इहनू मेरे मामल दे करीब लैके आ अम्मा इसनू की आखणा जे अपना मुकाम वेख फरमाया मैं ज़ैनब दा शुक्रिया अदा करां जुमला मेरा ही आई अज की मजलसी मैं दा शुक्रिया अदा करना है जो मेरे हुसैन नु क्या रोंद है रोवण वाला मासूम की नजर च अपना मुकाम वेख
मैं सदके होव इमाम दे पहुंचण तक ए जाफर जमीन ते बैठ चुका है। हालत केड़ी है? जानो बुलंद जानो उते हाथ हाथ उते मथा मेरे इमाम इंसार आले पासे खलोगे रोमन आला मेरा सलाम हो गई सर चाह के अलैका सलाम या अय्युह ज़ईफ ना गुजरात आलिया रात हो गई है जागी रसूल दा वास्ते अल्लाह जाने अगले साल कोई ना चेल लंदी जलसा च हो गए या ना हो गए चिट्टी दाड़ी अल्लाह मेरा सलाम हो गई सैयद आदे ज़ईफ नहीं मैं बीमार हूँ आधा इलाज करा सैयद आदे हकीम ही कोई नहीं आधे मेरे नाल टुर साडी बस्ती दा एक हकीम है गरीबां दे मुफ्त इलाज करदा है सैयद आदे लुकमान दा मैं खुद सरदार हाँ आख्या ना मर्जा ला इलाज ने आधे दो मील दूर पिया वेने लोग इन जंगल ला देनी है जंगल नहीं है मोला बन गया है करबला ही इतने टुर जा तेरिया मर्जा मुक वैसा वो आया ही नहीं जिदी हाए ना निकले सैयद आदे तेरी मेहरबानी लोग करबला वेंदे ने उन्हां दीआं बीमारियां मुकदियां ने कायनात दा कल्ला गरीब मैं आ जदन मैं पहुंचना मेरिया होर वध वैणी हाल यो हाय करन आलिया अशलमा हुसैन दी राधी होवी आदे कियो जिहा मरीज है जिदियां मर्जा दा इलाज करबला भी कोई नहीं चल दसा तेरी बीमारी का नाम की है सैयद आदे मेरी बीमारी का नाम गैरत आदे कितों लगी आ सैयद आदे बाजार बाजार ते गैरत का नाम आया है ओ गुजरात आलियो जाफर मोमन का दिल हल गया है आदे चिट्टी दाड़ी ला वाल ना पा सीधा सीधा दस ना तेरिया केड़िया बीमारियां ने गुजरात आलियो हुण मेरा इमाम रुने रो के आदे सुन मेरी पहली बीमारी मेरी मां दा बुरका 80,000 बदमाश मजमे च लथा है दूजी बीमारी ए दा मुहर्रम दी डिगर आई मेरे दामन नु छिकी लगी आई मैं मुड़ के दिठा मेरी बहन दे वाल खुले होए आन रो रो के आदी आई सजाद कोई वास लगदा ही तला प्यो दा कातल मेरा दाद हाय करी तीसरी बीमारी ए मेरे नाल 4 सालां दी बहन आई हरामजादे तमाचे भी मार दे रे मरहबा हाय तेरे वासी जी तुर भी लहेंदे रेन गल्लां जिहड़ियां मैं हुण करन लगा इकल्लियां बह के रोण दे काम आवण गईआं जल्दी दे मुसाइब दा जोड़ नहीं लेकिन मेरे नाल सफर करी इत्थे मेरे इमाम आदि ने मैनूं छोड़ तू क्यों प्यार होना है आदे मेरा कोई नुकसान हो गया सैयद आदे दसा मते तेरा मेरा नुकसान एक होवे तवज्जो नहीं ना की थी आदे नहीं नहीं मेरा कोई जाती नुकसान हो गया सैयद आदे जाती नुकसान हो गए लोग घर च बह के रोंदे ने इंज जंगलां च नहीं रोंदे आदे नुकसान ही हो जाए जंगलां च भी रोना बाजारां च भी रोना जिथे वास लगे मैं उथे रोना शिया बंदे दी हाए दा मैं ज़माना हुण जाफर दे गल च बही पा के आदे ने ना छुपा ओ जेनो जंगलां च प्यार रोना ही ओदियां भैणां दा वास्ता ही सैयदादियां दा नाम आया बेचा जमीन ते सर छोड़िया है आदे मर जावा परवाह कोई नहीं है सुन मेरा मुर्शद आई जिंदा नाम आई हुसैन इब्ने अली है दा मुहर्रम दी डिगर से करबला दे हिते च पुत्रा बेरावर ले मारा गया है यारा मुहर्रम दा दिन चढ़िया है शाम दे कुत्ते लोग ओदिया बहना के हाय करी तेरे वासी जी आदे तुहाडे काफले ते निगाह पई है मैं क्या मेरे अल्लाह कोई मुसाफर वल्ले वेंदे कदर सुन सा जो अली दियां दियां मदीने टुर गईयां जड़े मुसाइब दी आशिक को सर जाना सैयद आदे मेरा काफला नहीं गुजरात आलियो मैं तेरा मिजाज समझना अच्छा तेरे मिजाज दा मैं एक जुमला आखा सैयद आदे तेनू कतल होने की कोई परवाह नहीं आदे वास्ता जो सैयदादियां दा दिता ही है सज्जाद आदे ने जे तेनू कतल होने की परवाह नहीं सुन जे तू हुसैन दा मातमी है ते मैं भी हुसैन दे रोण आला फर्क इतने तू अपने पीर नू पानी पिया रोने मैं रात वदा रोना आ दोवे रल के अपने पीर नू रोवीए सज्जाद जाफर दे गल च बाई पा के आदे ने जाफर कर वैण मैं सिकदा वदा उच्ची अकल मार के आदे नहीं भुलदा तेरा भजदे घोड़े तू ओखा लाना आदे नहीं बुलदा तेरा वादियां दरियावां ते तसा ओ हाय ना करे जिदे मजहब च गुनाह है मैं सदके हां मैं वेख रिया कुछ बंदे अजे भी परेशान बैठे ने मेरे नाल मिजाज मिलाई दोवें गल्लां करदे आए पहले मामल दे पावे थले आए मैं इत्थे भी गल्लां छोड़ दित्तियां सजा दी आवाज आई है अम्मा मोमन आ गई आई
मामली चवाज आई है सजाद मुसाफर वल्ले वेंदे ने कदन सुनसा जो अली दियां दियां मदीने टुर गईयां मुकदी है मेरी पढ़ाई इस तरह चार वेन कीते ने गुजरात आलिया आलिया दे महमल चवाल खुल गए ने तुसीं आ फैसला करो 1400 साल बाद असीं गुनाहगार पढ़ने ते तुसी रोंदे हो गुजरात आलिया जे पढ़न आला जाफर होवे ते सुनन आली ज़ैनब इस तरह चार बैन कीते वड्डियां मुकाना होईयां ए चुप होया मामले च आवाज आई है सजाद मोमन नु आख जे थकिया नहीं ते इक वैन होर करे मैं इहदी जन्नत दी ज़मानत टुरदा टुरदा मेरा इमाम हुण सर चाहीं जिस रात बिस्तर ते रोणे बाबू जी दे मोंडे ते हाथ रखिया है आदे ने रोवण आला मेरी पुफी पिया दिया जे थकिया नहीं ते हिक वेण होर कर मैं तेरी जन्नत दी ज़माना गुजरात आलिया पहले ते जाफर गल्लां दे जवाब देंदा है जन्नत दा नाम आया है मोंडे बार जाफर मिट्टी ते झण पिया है आदे चिट्टी दाड़ी आला तेरे लै जाई शराफत ते झूठ नहीं जुड़दा सच्ची दसी जंगलां च बह के जिंदियां नूं जन्नत पे देंदी है कोई ज़ैनब मर्जी अपनी करनी 18 मेरावां दी बेण मैं तेरे पीर दा पुत्तर सजादा आदे तेरी कमर झुकी होई है हुण रुने ते रो रो के पिया दे मेरी अकबर कमर मातम ओ तरोड़ गया है मेरा थी गया चमा ने तबाए आए ते सारे रोवणो अव्वल तुले की आखर ताई आदे अकबर ते कमर त्रोड़ गई एडा सा 24 साल च दाड़ी किवें चिट्टी होई आ हुण रुने ते रो रो के पिया दे डिठी मां टुरदी या हुसैन ओ बाजार विच गई आई दाड़ी रंग मैं सदके वहां थक ते नहीं ना जेड़ा मातमी है अच्छा मैं बिस्मिल्ला करा इजाजत दियो ते अगला वैन सुनो जी मैं बिस्मिल्ला करा रो रो के पिया देने डिठी मां टुरदी ओ बाजार विच गई आई दाड़ी मैं सदके वहां साल दी मेहनत ते काजमी साहब दी जे जुड़ा है ते मैं तेरी मोहब्बत वेख के एक वैन होर करा जेड़ा बंदा दे गया मजलसी सर चाहे जाफर हाथ बने आदे मौला शुक्रे तुसा लब पियो मौला साल हो गया लुक लुक के पिरोने मौला इजाजत दियो मैं बस्ती आलिया नू बुलावा केड़ा शिया जदि हुण भी हाय ना निकले अल्लाह जाने बा करदा बाबा हां करदा या ना पहले मामली चवाद पई आंदी है वंजन दे मैं सिकदी वदिया मरहबा मरहबा मैं सदकियों वा हुण मिजाज मिलाई भज पिया जाफर मकान दी छाती आया है ना थकिया ना बोलिया तेरी तवज्जो पे जाना वैन होई जिते ते मजलसा मुकदियां ने एं छाती आया है आदे बाद च कोई बंदा इतराज ना करे जी मैं सदके सारे बंदियां जुमला नहीं समझिया आदे ने तू आखिया डिठी मां टुरदी बाजारा च मातमीए टुर के आया आदे जुमला बदल जे सारे सर दा पुरसा पढ़ो ते मैं जुमला दा आदे मौला दाड़ी किवें चिट्टी होई आ हुण रुने ते रो रो के आदे डिठी मां टुरदी हायो कातिल विच गई आई दा मातम अच्छा सैयदादा जे आखे ते मैं वेण करा जिदा मैं इन्हां नाल वादा कीता है इंज मकान दी छत ते बैठे आदे बाद च कोई बंदा इतराज ना करे जो जाफर नहीं दस्या जे तू बंद समझ लिया सारी जिंदगी दा रोणी आदे बाद च कोई बंदा इतराज ना करे जो जाफर नहीं दस्या अली दियां धीआं साडी बस्ती दे बाए नहीं पिछे ना ना रो अच्छा इत्थे अगर शहर च इमाम बारगा हुसैनिया चलान होवे ओ गुजरात आलिया बाहर अली दियां दियां दे मामला गे के समझदा तू मजलस च बैठा रह से मावा बेना बज पैसन तू भी बज पोसे कसम खुदा दी दी गल मुकदी गई है मर्द सैयद उसा जदीन को लाइन मस्तूरा ज़ैनब नु मुकान दिती है सजादा दे ने उसे बस्ती चुन तीसरा मातमिया दा हलका बाहर निकलिया है
साल दिया बच्चिया ने जिन्हें मौत सदले बदे हुए सजाद मेरिया दिया मेनू मिलो आदिया ने मोला तुहानू नहीं मिलना या आलिया दिए के मिलना या बच्चिया रो रो के आदिया ने ओ क्यों नहीं आई मतम आयो श्याम विचू जे ओ की के तेनी भाई असा वेख रही and I don't know